पता नहीं टेडी बेटे के पापा घर कब आएंगे। अरे नोटबुक में किस चीज का पेपर रखा है? अरे रुको मामा, कुछ नहीं है इसमें, वेस्ट पेपर है, जाने दो। देखने दे टेडी बेटा। अरे है क्या इतने कम मार्क्स? इतने कम मार्क्स कैसे आए? अगर ऐसी ही चला रहा तो मैं तुम्हें घर से निकाल दूंगी। पता नहीं मामा, मैं कैसे फेल हो गया। मैं तो पूरी कोशिश की थी। पता नहीं मैं कैसे जो भी याद करता हूँ वो एग्जाम से पहले ही भूल जाता हूँ। मुझे नहीं करनी है पढ़ाई। अच्छा, अब तो अपने मामा से जबान लड़ाने लग गया। जब तक ये लोग 1 मिलियन लाइक सब्सक्राइब नहीं करते तब तक घर वापस मत लौटना। दोस्तों, क्या आप लोग मेरी मदद नहीं करोगे क्या? प्लीज दोस्तों, वीडियो लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में अपना प्यारा नाम लिखकर जरूर जाना।